नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार। आज बात करूंगा सीआरपीएफ की, जो कि सीआरपीएफ में हेड कांस्टेबल की जो वैकेंसी आई थी उसकी टाइपिंग के लिए सीआरपीएफ ने सेकंड लिस्ट जारी कर दी है, जिसमें आपके 1,41,027 बंदे पास किए हैं। तो अपना नाम इसमें सर्च कर सकते हो कि आपका टाइपिंग के लिए बुलाया गया है कि नहीं। और ये पीडीएफ आपको कैसे डाउनलोड करनी है, सिंपल और सही तरीके से आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले अपने मोबाइल पर क्रोम ब्राउज़र खोल लेना है और सर्च करना है आपको सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट। जब आप सीआरपीएफ रिक्रूटमेंट सर्च करोगे तो आपको पहली वेबसाइट दिखेगी सीआरपीएफ, आपको इस पर क्लिक कर देना है। देखिए ऑफिशियल वेबसाइट खुल चुकी है और नीचे की ओर आना है। आपको छठे नंबर का दिख रहा होगा लिस्ट ऑफ शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट स्किल टेस्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो अपना पीडीएफ खुल जाएगी। उसमें आपको देखना है, देखिए ये रही। आपको इसमें अपना नाम, किस तारीख को आपका टाइपिंग है वो देख लेना है। ये देखिए सेकंड लिस्ट जारी हो चुकी है और 1,41,027 बच्चे पास किए हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।